नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका ए टू जेड कार सर्विस की इस वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे गाड़ी की इंजन ऑयल कंजम्पशन हाई के बारे में। तो मैं कोशिश करूंगा कि ज़्यादा से ज़्यादा जो इन्फॉर्मेशन है वो आप तक मतलब आपको देने के लिए। और पहले तो गाड़ी का जो प्रॉब्लम है वो भी एक बार देख लेते हैं और आपको दिखा लेते हैं। और जो मेन बात है, देखिए इंजन ऑयल कंजम्पशन होने का तो बहुत सारा रीज़न हो सकता है, लेकिन इस गाड़ी का जो प्रॉब्लम है या फिर अगर आपकी गाड़ी में हो रहा है कि नहीं, वो सिम्टम कैसे आपको पता चलेगा वो जानना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए गाड़ी का जो प्रॉब्लम है वो पहले एक बार देख लेते हैं। तो एज यू कैन सी कि ये हुंडई इओन गाड़ी है और इस गाड़ी में देखिए मैंने अभी तक गाड़ी को स्टार्ट नहीं किया, तो पहले गाड़ी को स्टार्ट कर लेता हूँ। अब देखिए मैंने इंजन को स्टार्ट कर दिया, तो इस कंडीशन में मेरा कोई लाइट नहीं आ रहा है। ये देखिए मेरा जो इंजन ऑयल का लाइट है बीच बीच में जल रहा है। तो इसका मतलब है गाड़ी में जो इंजन ऑयल है वो लेवल बहुत कम है। इस कंडीशन में है कि कभी कभी ये इंजन ऑयल का लाइट नहीं आ रहा है, लेकिन ज़्यादातर केस में अभी जैसे ये ऑन ही है तो मैं फिर एक्सीलेटर करता हूँ, ये चला जा रहा है। तो ये गाड़ी का एक्चुअल में प्रॉब्लम है। अभी इस कंडीशन में मुझे जो पहले करना है, गाड़ी की जो इंजन, गाड़ी को तो पहले बंद कर देना है और इस कंडीशन में गाड़ी को स्टार्ट नहीं करना है। लेकिन फिर भी कस्टमर ने जो किया वो गलत किया, गाड़ी को स्टार्ट करके ही यहाँ तक लेके आए। मैं आपको कहूँगा जब भी ये लाइट आपका इंजन में ऑन हो जाता है तो उस कंडीशन में इंजन ऑयल नहीं कम है, तो इस कंडीशन में गाड़ी का जो इंजन है इसको स्टार्ट करना बिल्कुल ठीक नहीं होगा। अब इंजन ऑयल कितना है गाड़ी में वो पहले एक बार चेक कर लेते हैं। इंजन ऑयल की जो लेवल है वो चेक करने के लिए आपको ये जो इंजन का डिप स्टिक है इंजन ऑयल का, इससे चेक करने होगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एफ और लो एल दोनों मार्किंग रहता है। तो मेरे इस गाड़ी में तो इंजन ऑयल बिल्कुल ना के बराबर है, ये डिस्ट्रिक्ट को बस छू रहा है। अब देखिए ये लो के अगर आपका नीचे रहेगा ना, तो उस कंडीशन में इसका मतलब है आपकी गाड़ी की जो इंजन ऑयल है वो डाउन मतलब कम है। और इस कंडीशन में आपको जल्दी से जल्दी इंजन ऑयल को पहले तो टॉप अप कर लेना है और उसके बाद ही इंजन को रन करना है। और साथ साथ नज़दीक जो सर्विस सेंटर है वहाँ पे लेके जाना है। और इंजन ऑयल कंजम्पशन का केस में है, इसमें जैसे कि मैं देख रहा हूँ कि नीचे से कोई एक्सटर्नल लीकेज है कि नहीं, क्योंकि अगर लीकेज हो जाएगा तो उस कंडीशन में भी मेरा ये इंजन ऑयल कम होने की चांसेस है। और मुझे इस गाड़ी में तो कोई लीकेज नहीं मिल रहा है। तो अभी हम इसकी जो इंजन ऑयल है इसको ड्रेन आउट करेंगे और ड्रेन आउट करके देखेंगे कि एक्चुअल में कितना इंजन ऑयल मेरा बाहर आ रहा है। वैसे 100 ग्राम से ज़्यादा शायद नहीं आएगा, इओन गाड़ी है, इसमें रहता ही 2 लीटर के मोबिल। चलिए इसको खोल के अभी दिखाते हैं। ये देख सकते हैं आप कि इसका जो इंजन ऑयल है ये बहुत ही कम है। और ये लगभग आपको एक बार जो कंटेनर है उसको दिखा लेता हूँ। ये देखिए ये यहाँ पे बहुत ज़्यादा, अगर हम कहेंगे तो 50 से 60 ml के आसपास कुछ इंजन ऑयल गिर रहा है। तो इस गाड़ी में तो मुझे बाहर से कोई भी लीकेज नहीं मिला। अभी जो मेन देखिए सस्पेक्टेड इंजन तो हो सकता है, लेकिन इंजन में कोई स्मोक नहीं है साइलेंसर से। तो ये जो पीसीबी वाल्व है अभी इसको हम खोल के एक बार चेक कर लेंगे। और इसकी जो पाइप है ये थोड़ा सा मुझे मतलब अंदर से भीगा हुआ होने की चांसेस है। वैसे ही यहाँ पे इंजन ऑयल आता है, लेकिन अभी इसको चलिए एक बार खोल के देख लेते हैं इसकी जो कंडीशन है। तो ये वाला हॉट स्पैक खोलने से अगर आपको यहाँ पे बहुत ज्यादा इंजन ऑयल मिलता है तो तब आप श्योर हो जाएंगे कि यहीं से लीक कर रहा है। लेकिन क्या है कि यहाँ पे थोड़ा बहुत इंजन ऑयल रहेगा, तो ये थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है कंफर्म होना। इंजन का जो ब्लो बाई गैस है उसको बाहर तक भेजना ही इसका मेन काम है। ये एक्चुअली बाहर नहीं भेजता है, ये यहाँ से फिर इंटेक मैनिफोल्ड में, देखिए ये पाइप जो है यहाँ से फिर घूम के ये इंटेक मैनिफोल्ड तक आया है। तो इसमें जाके ये फिर कंबशन चेम्बर में जाके जल जाता है ताकि पोल्यूशन कम हो जाए। तो ये अगर वाल्व खराब हो जाता है तो उस कंडीशन में मेरा यहाँ से इंजन ऑयल बार्न होने की बहुत ज़्यादा चांसेस है। और ये वाल्व जो है इसका प्राइस कुछ 200-250 रुपये के आसपास होगा इस गाड़ी में। वन वे टाइप वाल्व है, तो इसके अंदर में तो मोबिल रहता है, लेकिन अभी ये सस्पेक्ट मतलब चेक करके कंफर्म होना थोड़ा सा मुश्किल है। तो मैं इसको सस्पेक्ट बेस में पहले ही इंजन करने से बेहतर है कि ये जो
₹235 के आसपास कुछ दाम है। इसको पहले हम एक बार रिप्लेस करके इंजन ऑयल इसकी जो है वो टॉप अप करके छोड़ देंगे गाड़ी को, क्योंकि इंजन से कोई स्मोक नहीं है और गाड़ी में कुछ भी abnormal हमको कुछ प्रॉब्लम नहीं मिल रहा है। तो पहले मैं यही सजेस्ट करूँगा कि अगर गाड़ी में इस तरह का प्रॉब्लम होता है तो आप एक बार ये पीसीबी वाल्व जो है इसको पहले एक बार बदल के देख लीजिए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि ये पीसीबी वाल्व खराब होने के लिए इंजन ऑयल जो है वो कंबशन चेंबर तक पहुंच जाता है और इससे इंजन ऑयल कंज्यूम हो जाता है और इस केस में आपका वाइट स्मोक भी नहीं आएगा। ये इतना कम करके इंजन ऑयल बर्न होगा कि इसमें आपका कोई भी स्मोक नहीं। तो दोस्तों यही बस एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन है जो मैंने आपसे शेयर कर पाया। और देखिए मैं तो यही सजेस्ट करूंगा कि इंजन खोलने से तो काफी अच्छा यही होगा कि पहले एक बार ये पीसीबी वाल्व को चेंज करके देख लेना, क्योंकि इससे भी प्रॉब्लम होता है।